रेड आइज में माशाल्लाह बड़े अच्छे साइज़, अच्छी क्वालिटी, तरह का बर्ड, हर तरह की क्वालिटी इस वीडियो में हमने आपके साथ शेयर करनी है। ये 8 पेयर हमारे सेल हो चुके हैं। ये भाई के पीस हमने अलग छोड़े हैं। इसमें सिंपल मेल भी हैं और स्प्लिट ब्लू के भी हैं। ये ब्लू गोल्डियन में माशाल्लाह कुछ पीस तैयार हुए हैं। इसमें तकरीबन हर कलर का फेस है, मैंगो फेस, रेड फेस, ऑरेंज फेस और ग्रे हेड, जिसको ब्लैक हेड, पर्पल चेस्ट, ब्लैक हेड, वाइट चेस्ट में। एज इनकी 10 माह से प्लस है। ये माशाल्लाह सिल्वर गोल्डियन, ब्लैक हेड में माशाल्लाह पर्पल चेस्ट। सारा कस्टमर का माल है अल्हम्दुलिल्लाह। ये खाली आपको क्वालिटी दिखाने के लिए वीडियो बना के चेक करवा रहा हूँ, क्योंकि मेल फीमेल हमने सेपरेट छोड़े हैं, इसलिए अलग अलग इनकी वीडियो बना रहा हूँ। रेड आइज में माशाल्लाह किंग साइज टॉप क्वालिटी के पेयर हैं। ये ग्रीन बैक, ब्लैक हेड, स्प्लिट बिलो। ये थोड़े थोड़े पीस हर केज में छोड़े हुए हैं। गर्मी है ताकि पीस अच्छे सरवाइव करें, ग्रोथ अच्छी करें। ये भी जो न्यू बंदे माशाल्लाह गोल्डियन में आ रहे हैं, ये पहले कॉमन के पेयर ट्राई करें, फिर बड़े बर्ड में जाएं, ठीक है। बिलू ब्लैक हेड, वाइट चेस्ट, पर्पल चेस्ट, बिलू में रेड हेड। ये पीस फॉर सेल के लिए है माशाल्लाह। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं सब दोस्त। उम्मीद करता हूँ सब दोस्त खैर खैरियत से होंगे और अपने बर्ड्स का बड़े अच्छे से ख्याल रख रहे होंगे। लें जी दोस्तों, कुछ दोस्तों की फरमाइश पे वीडियो बना रहे हैं माशाल्लाह प्रॉपर, जिसमें हर तरह का बर्ड, हर तरह की क्वालिटी, और जो बर्ड हमारे पास पड़ा हुआ है, जो बर्ड हमारे सेल हो चुके हैं, जो पीस हमने अलग किए हैं, हर तरह का बर्ड, हर तरह की क्वालिटी इस वीडियो में हमने आपके साथ शेयर करनी है। तो जुड़े रहिएगा वीडियो के साथ। न्यू आने वाले भाई चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि इसी तरह बर्ड की वीडियो भाइयों तक पहुंच सके और उनका शौक़ बढ़े, ठीक है। और इस वीडियो में हमने हर तरह की क्वालिटी आपको दिखानी है, हर तरह का बर्ड दिखाना है। वीडियो पूरी वॉच किया करें। न्यू आने वाले भाई चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो में बताएं क्या देखना चाहते हैं। और ये स्क्रीन पे हमारा नंबर चल रहा है, व्हाट्सएप पे रब्ता कर लें। जो भाई शेड का विज़िट करना चाहते हैं, पहले व्हाट्सएप पे रब्ता कर लें, लोकेशन मंगवा लें और शेड का विज़िट कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए टाइम ज़ाया किए बगैर आपको दिखाते हैं जो चीज़ें हमारे पास पड़ी हुई हैं, जो फॉर सेल हो चुकी हैं। तो इतनी गर्मी में वीडियो बनाना मकसद यही है कि भाइयों का शौक़ पूरा हो सके, सही है। न्यू आने वाले भाई चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि इसी तरह छोटी छोटी वीडियो भाइयों तक पहुंच सके। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। और ये हैं येलो के पीस ब्लैक आइज में, मैंगो फेस, रेड फेस, ऑरेंज फेस माशाल्लाह, ठीक है। ये जो न्यू बंदे गोल्डियन में आना चाहते हैं, उनके लिए ये माशाल्लाह येलो बैक में एक तो रेंज इनकी कम होती है, बाकी जो भी भाई गोल्डियन में काम सीखना चाहता है, पहले ये वाले पेयर लगाते हैं, तो फिर महंगी म्यूटेशनें में आते हैं, ठीक है। पर्पल चेस्ट, वाइट चेस्ट, इसमें तकरीबन हर कलर का फेस है, मैंगो फेस, रेड फेस, ऑरेंज फेस और ग्रे हेड, जिसको ब्लैक हेड भी बोलते हैं। एज इनकी भी 10 माह से प्लस है, रेडी टू फर्स्ट ब्रीड है ये भी। ये लें जी, रेड आइज में माशाल्लाह किंग साइज टॉप क्वालिटी के पेयर हैं। ये जो ग्रीन बैक हैं वो भी स्प्लिट ब्लू हैं, साथ में ब्लू इनो के पीस हैं, रेडी टू फर्स्ट ब्रीड हैं। एज इनकी भी 10 माह से प्लस है। इसमें तकरीबन 4 म्यूटेशनें पड़ी हुई हैं। रेड आइज, ग्रीन बैक, स्प्लिट ब्लू, ब्लू इनो और ग्रीन बैक में ब्लैक हेड, ग्रीन बैक में रेड हेड, स्प्लिट ब्लू। ये चेक कर लें। एज इनकी भी 10 माह से प्लस है, रेडी टू फर्स्ट ब्रीड है। जिस भाई को जो चीज़ भी चाहिए, ये स्क्रीन पे हमारा नंबर चल रहा है, व्हाट्सएप पे रब्ता कर ले। लोकेशन सरगोदा कार्गो ऑल पाकिस्तान है। ये ब्लू गोल्डियन की फीमेल है माशाल्लाह, ब्लैक हेड, पर्पल चेस्ट, ब्लैक हेड, वाइट चेस्ट में। एज इनकी 10 माह से प्लस है। जो भी मैं बर्ड दिखा रहा हूँ एज उनकी पूरी होगी माशाल्लाह। ये देखें, रेडी टू फर्स्ट ब्रीड, ब्लू गोल्डियन, ब्लैक हेड, पर्पल चेस्ट, वाइट चेस्ट। ये चेक कर ले, क्वालिटी आपके सामने है माशाल्लाह, क्वालिटी पे कोई कंप्रोमाइज़ नहीं है। ये शो कर लें। ये एक भाई के कहने पे वीडियो बनाई है कि भाईजान बर्ड का शौक करवाएं। ये देख लें, सही है।
ये ग्रीन बैक, ब्लैक हेड, स्प्लिट ब्लू, पर्पल चेस्ट, लाइट पर्पल चेस्ट में माशाल्लाह, और ब्लू में रेड हेड जिसे ब्राउन हेड भी बोलते हैं। ये चेक कर लें। ये जिन बर्ड की भी 10 माह से प्लस है, रेडी टू फर्स्ट ब्रीड है। ठीक है, ग्रीन बैक, ब्लैक हेड, स्प्लिट ब्लू, ब्लू में माशाल्लाह रेड हेड जिसे ब्राउन हेड और रेड हेड दोनों बोलते हैं। ठीक है, ये जिनकी भी 10 माह से प्लस है, रेडी टू फर्स्ट ब्रीड है। ये भी कुछ मेल इधर बैठे हैं। ये 10 से 12 पीस है माशाल्लाह, रेडी टू फर्स्ट ब्रीड है। मेले हैं ग्रीन बैक, स्प्लिट ब्लू में, ब्लैक हेड में। ठीक है, 100% गारंटी है इनकी ब्लू स्प्लिट की माशाल्लाह। एज और क्वालिटी आपके सामने है। एज इनकी भी 10 माह से प्लस है, रेडी टू फर्स्ट ब्रीड है। ग्रीन बैक, स्प्लिट ब्लू की फीमेलें हैं ये चेक कर ले माशाल्लाह, क्वालिटी आपके सामने है। ग्रीन बैक, स्प्लिट ब्लू, वाइट चेस्ट, पर्पल चेस्ट, ब्लैक हेड में माशाल्लाह। और ये मेल है माशाल्लाह ग्रीन बैक के। इसमें सिंपल मेल भी हैं और स्प्लिट ब्लू के भी हैं। स्प्लिट ब्लू में माशाल्लाह ग्रीन बैक में वाइट चेस्ट और सिंपल में भी वाइट चेस्ट पड़ा है। हर तरह का हेड है इसमें। एज इनकी भी 10 माह से प्लस है, रेडी टू फर्स्ट मेल है ये सारे। ये मेल फीमेल सेपरेट छोड़ी हैं क्योंकि फिर आपस में क्रॉसिंग करके और अंडे ट्रेयों में फेंकती हैं ये मेल हैं सारे माशाल्लाह। चेक कर लें, हर तरह का कलर, हर तरह का हेड और हर तरह की क्वालिटी। ठीक है, ये न्यू फैंसियर हैं जो ये पहले यही बर्ड लगाते हैं, फिर आगे म्यूटेशनों में आते हैं। ठीक है, ये चेक कर ले माशाल्लाह। ग्रीन बैक, स्प्लिट ब्लू में है, ये सिंपल में भी है। हेड हर तरह का इसमें मौजूद है। ये प्रॉपर वीडियो बना रहा हूँ ताकि जिस भाई ने जो चीज़ भी इसमें देखनी है अपना तसल्ली के साथ देखें। स्क्रीनशॉट में मार्क कर दिया करें, फिर परेशानी नहीं बनती, क्योंकि इतने बर्ड में जो बर्ड पकड़ना होता है मार्क किया हो तो आसानी होती है। ये चेक कर ले माशाल्लाह। और ये फीमेलें हैं ग्रीन बैक में, सिंपल में, कॉमन में फीमेलें हैं ये भी जो न्यू बंदे माशाल्लाह गोल्डियन में आ रहे हैं, ये पहले कॉमन के पेयर ट्राई करें फिर बड़े बर्ड में जाएं। ठीक है, ये कॉमन की फीमेलें हैं माशाल्लाह, रेडी टू फर्स्ट ब्रीड है। एज इनकी भी 10 माह से प्लस है। गोल्डियन में बस यही होता है कि जिस बर्ड की एज पूरी हो ब्रीड वो ही करता है, क्योंकि कलर तो वाश इनमें कर जाती हैं 5-6 महीने में माशाल्लाह बर्ड कलर वाश कर जाता है। एज जो बर्ड की पूरी होगी माशाल्लाह ब्रीड वो ही करेगा। ये कॉमन की फीमेलें हैं माशाल्लाह। साइज़ और क्वालिटी आपके सामने है। बार बार वीडियो में एक चीज़ बता रहा हूँ कि बर्ड की एज पूरी है। ठीक है, रेडी टू फर्स्ट ब्रीड है माशाल्लाह, ग्रीन बैक में, कॉमन में माशाल्लाह। ठीक है जी, ये ब्लू गोल्डियन में माशाल्लाह कुछ पीस तैयार हुए हैं, कुछ पीस इनमें से सेल हो चुके हैं। ये चेक कर लें माशाल्लाह। यंग पेयर हैं सारे, कुछ पेयर पीस इनमें छोटे हैं, कुछ जो एज अपनी पूरी कर चुके हैं। ब्लू गोल्डियन, ब्लैक हेड, पर्पल चेस्ट, वाइट चेस्ट। ये चेक करें माशाल्लाह। 1-2 पीस इसमें स्प्लिट ब्लू का है। एज इनकी अभी पूरी नहीं हुई माशाल्लाह, क्वालिटी आपके सामने है। जिस तरह बर्ड एज अपनी पूरी करता है उस तरह उसकी क्वालिटी माशाल्लाह नज़र आनी स्टार्ट हो जाती है। ये चेक करें माशाल्लाह। ब्लू गोल्डियन, ब्लैक हेड, पर्पल चेस्ट, वाइट चेस्ट। मेल फीमेल अभी इकट्ठे छोड़े हुए हैं क्योंकि एज इनकी पूरी नहीं हुई अभी। जब एज इनकी पूरी हो जाएगी इंशाल्लाह इनको सेपरेट कर देंगे। ये माशाल्लाह रेड आइज की फीमेलें हैं। इसमें कुछ फीमेलें ब्लू की हैं ब्लैक हेड में। ये रेड आइज की फीमेलें हैं, रेडी टू फर्स्ट ब्रीड है। कुछ फीमेलें इसमें ग्रीन बैक स्प्लिट ब्लू की हैं।
ये चेक करें। ये जिनकी भी 10 माह से प्लस है, रेडी टू फर्स्ट ब्रीड है माशाल्लाह। ये सारी ये बिलू इनो की फीमेल है एक, क्योंकि मेल फीमेल हमने सेपरेट सेपरेट छोड़े हैं, इसलिए अलग अलग इनकी वीडियो बना रहा हूँ। ग्रीन बैक स्प्लिट बिलू, येलो में रेड आइज बिलू इनो, तकरीबन हर तरह की फीमेल इधर पड़ी हुई है। ये चेक कर लें, आउटस्टैंडिंग माशाल्लाह। ये चेक करें, क्वालिटी आपके सामने है। ये जिनकी भी 10 माह से प्लस है, रेडी टू फर्स्ट ब्रीड है। ये येलो की फीमेल है माशाल्लाह। ब्लैक हेड पर्पल चेस्ट, ब्लैक हेड वाइट चेस्ट, स्प्लिट ब्लू में भी है, सिंपल में भी है, ब्लैक आइज है माशाल्लाह। ये जिनकी भी 10 माह से प्लस है, रेडी टू फर्स्ट ब्रीड फीमेल है ये येलो की। ये तकरीबन 10 से 12 पेयर इस टाइम पड़े हैं हमारे पास, बाकी पेयर अल्हम्दुलिल्लाह सेल हो चुके हैं। येलो में ब्लैक आइज और येलो में स्प्लिट ब्लू, ब्लैक हेड में माशाल्लाह। ये मेल है माशाल्लाह, ग्रीन बैक में स्प्लिट ब्लू, येलो बैक में स्प्लिट ब्लू, ब्लू में रेड हेड, ऑरेंज हेड माशाल्लाह। येलो में ऑरेंज हेड, ब्लैक हेड, वाइट चेस्ट और पर्पल चेस्ट। ये जिनकी भी 10 माह से प्लस है, रेडी टू फर्स्ट ब्रीड है ये भी। ये चेक कर ले माशाल्लाह। ये थोड़े थोड़े पीस हर केज में छोड़े हुए हैं, गर्मी है ताकि पीस अच्छे सरवाइव करें, ग्रोथ अच्छी करें। ये चेक कर लें, ये सारे पीस स्प्लिट ब्लू में है। ठीक है जी। ये इधर माशाल्लाह ग्रीन बैक स्प्लिट ब्लू, येलो बैक स्प्लिट ब्लू और कुछ फीमेलें ब्लू की हैं। ये जिनकी माशाल्लाह 10 माह से प्लस है, रेडी टू फर्स्ट ब्रीड फीमेलें हैं ये भी। ग्रीन बैक में, येलो बैक में माशाल्लाह, ब्लैक हेड, पर्पल चेस्ट। ये चेक करें। ये माशाल्लाह भाइयों की डिमांड पर ब्लू ब्लैक हेड, वाइट चेस्ट, पर्पल चेस्ट, ब्लू में रेड हेड, ये पीस फार सेल के लिए है माशाल्लाह। ये जिनकी भी पूरी हो चुकी है, कुछ पेयर मोल्ड पे है, वो भी हफ्ते 10 दिन में अपना मोल्ड क्लियर कर लेंगे। जिस भाई को भी चाहिए व्हाट्सएप पे रब्ता कर ले, स्क्रीनशॉट भिजवाए, अपना पार्सल बुक करवा ले। लोकेशन हमारी सरगोदा कार्गो ऑल पाकिस्तान है। और जो भाई शेड का विज़िट करना चाहता है, व्हाट्सएप पे रब्ता करके शेड का भी विज़िट कर सकता है। ठीक है, ये चेक कर लें। ये थोड़े से पीस रह गए हैं ब्लू में माशाल्लाह, ज़्यादा पीस हमारे सेल हो चुके हैं। ब्लू में ब्लैक हेड, पर्पल चेस्ट, वाइट चेस्ट, क्वालिटी, साइज और एज आपके सामने है माशाल्लाह। ये माशाल्लाह ब्लू में ब्लैक हेड, ये 8 पेयर हमारे सेल हो चुके हैं। ये भाई के पीस हमने अलग छोड़े हैं, 8 मेल हैं और 8 फीमेलें सेपरेट हैं। ये चेक कर लें माशाल्लाह। ये 8 मेल है ब्लू में ब्लैक हेड, पर्पल चेस्ट और 1 मेल है वाइट चेस्ट। टोटल 8 पेयर हैं। 7 मेल माशाल्लाह ब्लैक हेड पर्पल चेस्ट में और 1 मेल है ब्लैक हेड वाइट चेस्ट में। ये पीस सेल हो चुके हैं। इनकी फीमेलों का भी आपको शो करवाता हूँ। रेडी टू फर्स्ट ब्रीड है ये माशाल्लाह, रावलपिंडी के लिए हमने रवाना कर देने हैं। ये चेक कर लें। ये 8 पेयर दिए हैं, एक ही भाई ने लिए हैं माशाल्लाह। अल्लाह पाक भाई का नसीब करे और अपने मकसद में कामयाब करे।
ब्लू गोल्डियन ब्लैक हेड माशाल्लाह टॉप क्वालिटी के पेयर हैं ये वाली 8 फीमेलें हैं भाई की। जो मेल आपको दिखाए हैं 8, ये 8 फीमेलें हैं। ये फीमेलें भी सेल हो चुकी हैं क्योंकि 8 पेयर दिए हैं तो मेल अलग आपसे दिखाए हैं और फीमेलें ये हैं। ये 8 पेयर है माशाल्लाह। ब्लू में ब्लैक हेड पर्पल चेस्ट, ये चेक कर लें। ये फीमेलें हैं उनकी और ये पीस सेल हो चुके हैं। ये माशाल्लाह ब्लू में ब्लैक हेड पर्पल चेस्ट, लाइट में माशाल्लाह पर्पल लाइट, और ये पीस भी सेल हो चुके हैं। ये सारा कस्टमर का माल है अल्हम्दुलिल्लाह। ये खाली आपको क्वालिटी दिखाने के लिए वीडियो बना के चेक करवा रहा हूँ। ब्लू गोल्डियन में ब्लैक हेड पर्पल चेस्ट वाइट चेस्ट, ये 15 पीस हैं, तकरीबन 15 पेयर हैं जिनकी एडवांस पेमेंट आई हुई है। इसमें मैं बताता चलूँ, कुछ पेयर हमारे जाने हैं रावलपिंडी के लिए, एक पेयर हमारा जाना है मियाँ वाली, और कुछ पेयर हमारे लाहौर के लिए बुक है माशाल्लाह। ये देख लें, ये जिन भाइयों ने मोहब्बत दिखाई है, प्यार दिखाया है, पेमेंट पहले सेंड की है, तो उनका माल ही हमने अलग कर दिया है। क्योंकि मौसम की वजह से बंदे रुके हुए हैं, क्योंकि हर बंदे का काम नहीं है गोल्डियन को गर्मियों में संभालना। तो कोई मसला नहीं है भाई, आपने इतना हमारे पे इत्मीनान किया तो हमने आपके पीस अलग कर दिए हैं। ये चेक कर लें माशाल्लाह। ये सिर्फ मैंने आपको क्वालिटी दिखाने के लिए एक वीडियो बनाई है ताकि हर बंदा माशाल्लाह बर्ड का शौक़ करे और क्वालिटी उनको पता चले कि ब्लू में क्या क्वालिटी होती है। ये देख लें, ये माशाल्लाह सिल्वर गोल्डियन ब्लैक हेड में माशाल्लाह पर्पल चेस्ट, वाइट चेस्ट, ब्लू गोल्डियन में ब्लैक हेड, रेड आइज, ग्रीन बैक स्प्लिट ब्लू माशाल्लाह, ग्रीन बैक में ब्लैक हेड, ग्रे हेड माशाल्लाह। ये चेक कर लें माशाल्लाह, साइज़ क्वालिटी। रेड आइज में माशाल्लाह बड़े अच्छे साइज़, अच्छी क्वालिटी पे कोई कंप्रोमाइज़ नहीं है। ये देख लें, ठीक है। जिस भाई को जो चीज़ भी चाहिए, लोकेशन सरगोदा कार्गो ऑल पाकिस्तान है। बाकी शेड का विज़िट करना है तो रब्ता करके लोकेशन मंगवा के शेड का विज़िट कर सकते हैं, क्योंकि अभी सीज़न स्टार्ट होने वाला है। 2 माह में माशाल्लाह बर्ड को माहौल भी सर्वाइव करवाना होता है। ये चेक कर लें, बड़ी डिटेल के साथ वीडियो बना रहा हूँ ताकि किसी बंदे को भी कोई भी परेशानी ना आए। ये चेक करें माशाल्लाह, साइज़ क्वालिटी। इतनी मेहनत से वीडियो बनाते हैं तो न्यू आने वाले भाई चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि इसी तरह छोटी छोटी वीडियो भाइयों तक पहुंच सके। ये चेक करें माशाल्लाह, ठीक हो गया जी। उम्मीद करता हूं भाइयों को वीडियो पसंद आई होगी। दुआओं में याद रखिए, अपना बहुत सारा ख्याल रखिए। ओके जी, अल्लाह हाफिज़।